तो गाइस बहुत टाइम से ना मेरे घर के साइड में से ना बहुत टाइम से बहुत आवाज़ें आती थी। तो लाइक कि मैं सोचता था कि ये अभी कंस्ट्रक्शन चल रही है यहाँ पे, तो मेरे को ये नहीं पता कि ये क्यों रुकी हुई है, क्या है, और आवाज़ें आती हैं जबकि यहाँ पे कोई अभी काम करने वाला भी नहीं है। तो लाइक अभी मैं आपको दूसरा अपने फ़ोन में दिखाता हूँ। अभी टाइम हो रहा है 1:56। तो यहाँ मैं अकेला आया हूँ। ये देखो, आप देख सकते हो कोई भी नहीं है मेरे साथ। तो लाइक मेरे को यहाँ पे बहुत टाइम से आवाज़ें आती हैं, पता नहीं कौन टक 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 करता है, क्या सीन है। मैं कर रहा हूँ और मेरे पास ये टॉर्च है। तो लाइक एक बार ऊपर चलते हैं, ये पूरा ऊपर है बना हुआ है, तो एक बार देखते हैं क्या है।